हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर केशव राठौर जेके होम्योपैथी सीओर में आपका स्वागत करता हूँ। हम सर्दियों के मौसम में होने वाले एक बहुत ही कॉमन सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे, वो है कूफिंग। उसे हम स्पाज़्मोडिक कफ भी बोलते हैं। इसमें ड्यूरेशन पेशेंट का कूफिंग का 8 से 10 सेकेंड तक भी लॉन्ग हो जाता है। तो इसके लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी रेमेडीज हैं जो बहुत ही जल्दी रिलीफ करती हैं। आप चाहें तो मेडिसिन को नोट भी कर सकते हैं। वो मेडिसिन है कॉपर मेटेलिकम, इपिकॉक और ड्रोसेरा। इनकी 30 पोटेंसी यूज करने पर बहुत ही जल्दी रिलीफ मिलता है।